शाम को 6 बजे तक 6 बजे से भाईजान बच्चों को लेके कैंप में जाए। ये आगे कैंप है। ये तो रोड 2-3 दिन भी नहीं खुलेगा। आप मकामी हो? जी जी। ये लोग यार फोत हो गए। 3 लोग फोत हुए हैं इस गाड़ी में। ये तीनों फोत हो गए एक दरमियान में इस गाड़ी में भी। ये देखें इनका हाल देखें भाई। मुझे इधर आना गई है। ले गए बाबे? नहीं बच्चे ले गए नहीं आए भाई। 4 पिछली सीट पे बच्चे जाते जाएंगे। दरवाजा खुला। हाँ ये खोला हुआ था कि